से आप बलिया से। बलिया से आप ये शिकायत कर रहे थे मुझसे, मैं कई बार आ चुका। हाँ, मुझे कोई खास आराम नहीं मिला। नहीं, आराम तो है सर, ऐसा नहीं हाँ, है। आराम है, पूरा आराम नहीं मिला। हाँ, पूरा आराम। आज तो पूरा आराम मिल गया। अभी तो ऐसा ही है। अब तो कोई परेशानी नहीं है। फिलहाल में तो कुछ नहीं है। कुछ नहीं है, कोई उठने में, बैठने में, वजन उठाने में। दिक्कत नहीं है कितने टाइम से थी ये परेशानी? सर, 3 साल 4 साल से। 4 साल से। डॉक्टर क्या कहते थे? डॉक्टर को क्या कोई बोलते थे कि हड्डी चिपक रही है, कोई बोलता है नस दब रही है, ये तो बोलते हैं। तो ये कमर में, घुटनों में, दोनों में दर्द आया पूरा होगा? शरीर में दर्द है। अच्छा, ये दर्द है। पूरा शरीर में था। पूरे शरीर में हाँ, था। पूरा ज्वाइंट में कट कट कर रहा था। अच्छा, पूरे जॉइंट में। मतलब क्या नाम है आप, मतलब क्या नाम, हमारे इलाज से आप खुश हैं? खुश हैं सर। अच्छा लगा? बहुत। और लोग आ सकते हैं तुम्हारे जैसे ये? और क्या, बहुत लोग आए अपना यहाँ दिखा। आप क्या कहेंगे उन लोगों से? यही कहूँगा कि जो ज्यादा परेशान है, कहीं दवा से नहीं आराम हो रहा है, कुछ डॉक्टर ऑपरेशन करने के लिए बोले, पहले यहाँ एक बार दिखाए, उसके बाद से जो करना है करें। आपको ऑपरेशन बोल रखा क्या? नहीं। चलो, हाँ, ये बात बहुत बढ़िया कही है। और ये यकीन के साथ में आए, जैसे किसी को गठिया हो, सर्वाइकल हो, माइग्रेन हो, थायराइड हो, ब्लड प्रेशर हो, या नी में पेन हो, या बैक में पेन हो, या साइटिका हो, या मतलब सर्वाइकल हो, या कोई भी मतलब क्या नाम है जॉइंट पेन हो, और या मतलब क्या नाम है माइग्रेन हो, और ये मिर्गी दर्द आता हो, और ये आपको चक्कर उल्टी जैसा लगता हो, मतलब क्या नाम है, अगर कोई बॉडी में कोई प्रॉब्लम लगती है वो हम ठीक कर देते हैं। L4-5S1 हो, और यह C1 से C8 तक कोई भी क्या नाम है डिस्क अगर बंच हो गई है, या आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, उसे हम ठीक कर देते हैं। एक यकीन के साथ में आए, मगर यकीन ना हो तो घर में ना। विश्वास एक नहीं है तो कुछ नहीं है। विश्वास के साथ में आए। अगर आपको 1-2 बार अटैक आएगा, दोबारा नहीं आएगा पूरा अटैक, उसका भी हम इलाज देते हैं साथ में। और आपको ब्लड प्रेशर बढ़ता है, उसका भी हम इलाज देते हैं। आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये समझ लो पूरी बॉडी का हम एक्सपर्ट हैं, बॉडी को ठीक कर देते हैं। आप बिल्कुल आंखें मीच के आए, इलाज लें, ट्रीटमेंट लें, और अगर नहीं लेंगे तो डॉक्टरों के चक्कर लगाते रहे, और क्या नाम है आप जैसे मर्जी चाहे वैसे इलाज लेकर। ठीक है।